हेलो फ्रेंड्स, देख सकते हैं हम लोग आए हैं सिमुलतला के लट्टू पहाड़, जो कि ये मिनी शिमला के नाम से प्रसिद्ध हैं। और यहाँ देख सकते हैं कि काफ़ी टूरिस्ट आए हुए हैं। और फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ से काफ़ी अच्छा व्यू दिख रहा है। फिर यहाँ से हम लोग जो कि देख पा रहे हैं कोठी, इस कोठी का नाम 52 कोठी 53 दरवाज़ा है। और यहाँ का व्यू देख सकते हैं कैसा है। और यहाँ का वातावरण काफ़ी अच्छा है।